हेलो गाइस, ये ग्लिंटा टच BM है। ये खांसी के लायक टर्बिटलिसाइड सल्फेट ब्रोमैथिन हाइड्रोक्लोराइड है। ये मलगम खांसी, ठीक सूखी खांसी के लायक, सांस में दिक्कत हो रही हो तो शाम आधे गिलास पानी में मिला के पी जाती है। इसकी MRP 128 रुपये है। ये बच्चों के लायक 2.5 ml दी जाती है। बड़ों को एक आधे गिलास में 1 गांठ मिला के पी जाती है।